तो आज हमारे पास सोनी का सेट आया हुआ है जिसमें कि साउंड ऐसी की प्रॉब्लम है। इस मॉडल में साउंड ऐसी मार्केट में अवेलेबल नहीं रहती है, तो हम इसका पूरा बोर्ड रिप्लेस करेंगे जो कि हमारे पास अवेलेबल है। अगर आप भी सोनी का सिस्टम रिपेयर करते हैं, अगर आपसे नहीं होता है, कोई पार्ट्स की दिक्कत आती है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करें।